तो हेलो एवरीवन, आज हम लोग जाने वाले हैं दिल्ली से मुंबई। भाई आज हम लेके जा रहे हैं पेट्रोल टैंक लेके जा रहे हैं। भाई ट्रक चेक करें, ये घोड़ा है भारत बेंज का। तो भाई सफ़र को करते हैं स्टार्ट, चलिए चलते हैं। तो भाई टर्न आ गया है, यहाँ पर से थोड़ा देख के निकलना पड़ेगा। चल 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 चल। अरे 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 भाई, सस्पेंशन देखो हमारी गाड़ी के, सस्पेंशन देखो एक बार। भाई नींद आने लगी है। अरे अरे अरे, बच गई बच गई। चलो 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 चलो, आराम से चलते हैं, कोई नहीं। भाई बस वाले को भी बहुत जल्दी है। अरे भाई क्या हो रहा है, बैक क्यों कर रहा है, क्या हो गया? चल रुक जा भाई, कार वाले रुक जा। ये लग गई। भाई स्पीड चेक करो हमारी गाड़ी की। भाई डीजल कम है, डीजल भरा लेते हैं।